पूर्व मंत्री वीरिंद्र सिंग बोले देविलाल पवार के पल्ले कुछ नहीं कहा दुश्यंत चौटाला रिजेक्ट हो चुका लोकसवा में मां को 5000 वोट दिला पाया हर्याना में पूर्व केंद्री मंत्री और कांग्रिस नेता चौधरी वीरिंद्र सिंग ने कहा कि 2000 वोट भी नहीं दिला पाया जंता ने दुश्यंत चौटाला को रिजेक्ट कर दिया है पूर्व केंद्री मंत्री ने का कि इन्हें लोग जेजेपी के नेता उचाना हलके में हमारी ताकत को कमजोर करने आ रहे हैं आज दुश्यंत चौटाला को उचाना में लोग नहीं मि 90 टिक्टों के लिए 2550 आविदन आए वीरेंदर सिंग ने कहा कि कांगरेस की 90 टिक्टों के लिए 2550 आविदन आए हैं इन सब की बात सुनी जाएगी अब तक पार्टी के महामंत्री 1500 टिक्ट आर्थियों से बात भी कर चुकी है 26 अगस्त से स्क्रीनिंग कमेटी की बैटक चुरू हो जाएगी उससे पहले हर्याना की जो चुनाव कमेटी है वैसा भी टिक्टों के नाम की स्क्रीनिंग करके पैनल बनाकर भीज़ेगी उन्होंने बताए कि 30 अगस्त तक स्क्रीनिंग कमेटी अपनी सिफारिश के इंद्री चुनाव कमेटी को भीज देगी उसके ब कह चुके बेटा लड़ेगा चुनाव वीरेंदर सिंग ने मीडिया से बाचीट में कहा था कि हमारा परिवाद चुनाव लड़ेगा बेटे ने उचाना विदानसवा से चुनाव लड़ी के लिए कांग्रेस में आविदन किया है यहाँ से में पांच बार विधाएक रहा एक बार मेरी पत्नी प्रेम लताव विधायक रही, मैं समझता हूँ कि उससे उप्युक तो कैंडिडेट नहीं है, मैंने भी यह समझा कि राचनीती के इस युग में युगाओं को और पार्टिसिपेट करने का मौका मिलना चाहिए, 2019 की विधानसवा चुनावों से पहले दुश्यंत चौटाला ने I.N.L.D. से अलगोकर अपनी जेज़पी पार्टी बनाई थी, जिंदकी उचाना विधानसवा सीट से दुश्यंत चौटाला ने चुनाव लड़ा था, यहां भाचपा की प्रतियाशी पूर्वकिंद्री मंत वीरंदर सिंग की पत्नी प्रेम लताक उन्होंने करीब 47,000 वोटों से मात दी थी, 2019 में भाचपा को 40 सीट मिली थी, उन्होंने 10 सीट वाली जचपा के साथ गटवंदन कर हरियाना में सरकार बना ली थी, लोकसवा चुनाव सी ठीक पहले वीरंदर सिंग ने जिंद में मेरी आवास सुनो कारिकर्म किया था, जिसमें उन्होंने कहा कि यदि पार्टी ने जन नाएक जनता पार्टी से गटवंदन किया, तो वे बीजेपी को छोड़ देंगे, बीजेपी को ये गलत फहमी है कि जेजेपी को तो खुद ही वोट नहीं मिलने वाले, वे बीजेपी को क् लवाएगी, इसके बाद वीरेंदर सिंग ने बीजेपी पार्टी छोड़ कर कांग्रेस में शामल हो गए थे, हाला कि उसके बाद भाजपा और जचपा का भी गटवनना तूट गया,